थैंक यू ऑल मास्टर्स. नमस्ते पत्री सर, नमस्ते परी मैम, नमस्ते ऑल मास्टर्स. सो माय नेम इज संगीता एंड आई एम वर्किंग इन आयुष डिपार्टमेंट एंड आई एम कनेक्टेड विद पीएसएस मूवमेंट सिंस लास्ट 12 इयर्स. सो आई केम इन मेडिटेशन एंड आई मोर कनेक्टेड विद द एनिमल किंगडम, more with the mineral kingdom, more connected with the plant kingdom. So in the meditation and as a vegetarian, I feel that as a doctor also, that the vegetarian is very, very important part for to save the Mother Earth. And we have to be more compassionate toward the animals also. So before going to our main hero, a living legend in the sports. So I want to tell about some specific events of Sushil Kumarji. And welcome to Sushil Kumarji because he joined already. So Sushil Kumarji, I think he has no introduction. A sports legend of the world who has proved that the eating non-veg is not essential for an athlete, as he is a pure vegetarian. Sushil Kumar changed the paradigm for wrestling in India in more ways than one. With almost every first in the sport associated with his name, there is absolutely no argument about the fact that the Sushil Kumar is the true trailblazer and the flag bearer of the Indian professional freestyle wrestling at the international podium. He was one of the first players to take up the wrestling as a profession and made it look cool with his dedication, single-mindedness, hard work, and success. With several outstanding achievements across the globe against his name, the first Indian to win consecutive individual Olympic medals and the first Indian to win consecutive the gold medals at the World Championships by becoming the world champion twice. Sushil is without doubt one of the India's best ever freestyle wrestlers and a great role model who has inspired many youngsters to take up the sports of wrestling in India. And 2 days back when I was talking with Sushil ji, so I felt that he has a very emotional and compassionate heart because he is very, very compassionate towards the animals because he is a pure vegetarian and along with the strong muscle power because he is a freestyle wrestler and along with he has a very long list of achievements, rewards. So the two main Olympic games, the bronze medal in Beijing Olympic in 2008 and the silver medal in London Olympic in 2012. And along with the awards, he got the Padma Shri Award, the highest civilian award by the Government of India in 2011. Rajiv Gandhi Khel Ratan Award in 2009 and Arjun Award in 2005 and the Rajiv Gandhi Sports State Award in 2001. So I welcome Sushil ji. Please, over to you now. नमस्ते मैम, आप सभी को नमस्कार मेरा. और मैं थोड़ा सा अपने बारे में बताऊं. मैं मध्यम परिवार से आता हूं. मेरे जो पिताजी हैं वो ड्राइवर होते थे, मगर अब मालिक की दया से सब कुछ ठीक ठाक है. मगर मैं अपने बारे में भी बताऊंगा और अपने गुरु के बारे में भी बताऊंगा और किस तरीके से मैंने अपनी जर्नी है जो वो की है और किस तरीके से विश्वास मैंने रखा है, इसी कारण मैं अच्छा कर पाया. तो मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि मैं कुश्ती से जाना चाहता हूँ और मेरा गांव है दिल्ली में और मैं इंडिया के लिए कुश्ती खेलता हूँ. और मैं छोटा सा 14 साल का था जब मैं गुरुजी के सानिध्य में आ गया था, गुरुजी के पास में आ गया था. और जब से अब तक मैं कुश्ती सीख रहा हूँ उनसे, हर जीने का एक सिस्टम भी सीख रहा हूँ उनसे. मेरा मानना यह है कि जब आपके बड़ों का आशीर्वाद आपके ऊपर है तो आप सब कुछ अच्छा कर पाओगे. और आज जिस तरीके से संगीता मैम ने जब मुझे कहा कि आपको वेजिटेरियन के बारे में बोलना है
और एक पहलवान वेजिटेरियन रह सकता है, ये बड़े ताज्जुब की बात है। तो मैं संगीता मैम को, जो लोग मुझसे मुझे सुन भी रहे हैं, मैं उनसे सबसे कहना चाहूँगा कि वेजिटेरियन में बहुत ताकत होती है, और उसका सीधा सीधा आप उदाहरण मेरा भी दे सकते हैं कि मुझे टेक्निकल पहलवानों में नहीं गिना जाता, मुझे ताकतवर पहलवानों में गिना जाता है। और उसी कारण मैंने अपने देश के लिए हर एक वो मेडल जीता है, वर्ल्ड चैंपियन में बना हूँ, कॉमनवेल्थ चैंपियन में बना हूँ, ओलंपिक में 2 मेडल, मैं पहला भारतीय हूँ जो इंडिविजुअल में मेरे 2 मेडल है ओलंपिक के। तो मैं वेजिटेरियन होकर ये सब चीजें जीती हूँ। तो जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, मैं उनसे सबसे कहना चाहूंगा कि आप वेजिटेरियन रहकर भी अच्छा कर सकते हैं। और मैं एक छोटी सी और एक घटना आपको बताना चाहूंगा। मुझे ओलंपिक से पहले चोट लगी थी कंधे में, और डॉक्टरों ने भी ये बोल दिया था कि ओलंपिक आप नहीं खेल पाओगे। तो मैं एक विश्वास की बात बता रहा हूँ आप लोगों को, कि विश्वास और ध्यान, मेडिटेशन, ये एक कॉम्बिनेशन है। आपने अपने मालिक में विश्वास कर रख लिया, अपने भगवान में विश्वास रख के और मेडिटेशन आप करते हो, तो आपका जो लक्ष्य है उसे आप पक्का पकड़ पाओगे। मेरा लक्ष्य यही था कि मुझे ओलंपिक में देश के लिए मेडल जीतना है, और मैंने चोट से उभर कर, चोट में मैंने मेहनत कम की, मैंने मेडिटेशन बहुत किया, और अपना जो ध्यान है वो पूरा एक मेडल पर लगा के रखा कि मालिक मुझे ये मेडल चाहिए है, और उसके लिए मैं ध्यान लगाता रहा, और उस ध्यान से मुझे इतना बल मिला, इतनी मेरी मतलब ध्यान जो है इतना लगाने की लगाया मैंने, कि मेरा जब मैं कुश्ती लड़ रहा था तो मुझे उस चीज का पता महसूस हो रहा था कि हाँ, ये जो मैंने ध्यान लगाया, मेडिटेशन किया, उसका परिणाम है कि मैं ये अच्छा रिजल्ट दे पा रहा हूँ। तो मेडिटेशन भी आप जो लोग जरूर करें, क्योंकि मेडिटेशन में बहुत ताकत है। मैं वेजिटेरियन हूँ, तो वेजिटेरियन में मैं अपनी जो दिन की दिनचर्या है, मैं उसके बारे में आपको बताऊँ कि सुबह हम जब उठते हैं तो जो है अंकुरित चने हैं, मनक्का है, मूंगफली है, सोयाबीन है, तो इस तरीके की चीजें हम सुबह ट्रेनिंग से पहले बादाम है वो खा के एक ट्रेनिंग करते हैं, और फिर उसके बाद पूरा ट्रेनिंग होने के बाद, पूरी ट्रेनिंग होने के बाद हम जो हमारे जो कोचिज हैं वो हमें जो चीज हमें बताते हैं कि आप बादाम पीजिए रगड़ कर, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में मेरे ख्याल से हमारे ही देश में बादाम रगड़ के पिए जाते हैं, वो दूध जैसे होते हैं, जो एक बार पी लेता है तो उसका स्वाद भी बहुत जबरदस्त होता है। तो बादाम हमें गुरुजी पिलाते हैं, और फिर दूध मक्खन ये खाता हूँ मैं। और मैं मानता हूँ जब मेरी एक दिनचर्या इस तरीके की रहती है, और तो मुझे नॉन वेज की तरफ जाने की जरूरत कभी महसूस ही नहीं हुई, और मैं तो आप के माध्यम से और हर जगह जो भी प्लेटफॉर्म मेरे को मिलता है बोलने के लिए, तो मैं सबको यही एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग वेजिटेरियन रहकर भी ताकतवर बन सकते हैं। और वेजिटेरियन का एक फायदा और मैं आपको बताता हूँ कि वो क्विकली डिसीजन ले पाता है, आप क्विकली डिसीजन मेकर बन जाते हो जब आप वेजिटेरियन हो। तो बहुत से फायदे वेजिटेरियन के हैं, और बहुत सी चीजें हैं वेजिटेरियन में भी कि आपके प्रोटीन को बढ़ा सकती हैं, सब्जियां इतनी हैं, मौसमी आप खा सकते हैं फल में। तो मैं मानता हूं कि वेजिटेरियन में बहुत सी चीजें ऐसी हैं कि आपको ताकत देती है। मैं वेजिटेरियन हूँ, ये बार बार मैं हर प्लेटफॉर्म पर बोलता हूँ, पेटा का मैं ब्रांड एम्बेसडर भी रहा हूँ, और मुझे कई बार ऐसे भी ऐड लोगों ने देने की कोशिश की कि जो मुझे अच्छे नहीं लगे, और मैंने अपने जो गुरुजी हैं मैं उनसे ही पूछ के सारी चीजें करता हूँ, क्योंकि बड़ों का जब आशीर्वाद, जब गुरुओं का आशीर्वाद आपके सिर पे है तो आप और अच्छा कर पाते हो। तो एक लिकर का ऐड मेरे को मिला कि आप ये शराब का ऐड कीजिए, तो ऐड मैंने बहुत किए हैं और मैंने एकदम से मना कर दिया कि नहीं। और हमारी जिम्मेवारी एक और भी हो गई है अब कि हमें लोगों को ठीक रास्ता भी दिखाना है। मैं स्कूलों में जाता हूँ, कॉलेजों में जाता हूँ, तो मैं सबको यही एक चीज कहता हूँ कि बुरी चीजों से आप बच के अच्छी चीजों की तरफ आप जाएंगे तो आप पक्का कामयाब होंगे, जो आपका लक्ष्य उसे पाओगे। तो मैंने जो है लिकर का ऐड नहीं किया, उसमें बड़ा अमाउंट भी था, मैंने इसी कारण नहीं किया कि मुझे अपने छोटे भाई बहनों को एक अच्छा मैसेज देना है कि नहीं, हमें बुराइयों से दूर रहकर अच्छी चीजों को पकड़ के चलना है, हमें सात्विक तरीके से रहना है, वैष्णव रहना है। तो आपको इस तरीके से रहकर आप कोई चीज करोगे तो मजा आता है, और मुझे बहुत आनंद आता है अब जब कोई लोग मेरे को ये बोलते हैं कि सुशील भाई आपने बड़ा अच्छा किया कि शराब का ऐड नहीं किया। तो
मुझे बड़ी खुशी होती है उस बात की कि हाँ, जो मेरे गुरु ने मुझे कहा और जो मेरा मन ने ये कहा कि मुझे शराब कैट नहीं करना, तो लोगों ने भी अप्रिशिएट किया मेरे को। मैं उन सबको भी धन्यवाद देना चाहूंगा, और आपके माध्यम से मैं लोगों को कहना भी चाहूंगा कि आप इन चीजों से दूर रहकर अच्छी चीजों को पकड़ कर आप चलेंगे तो जीवन की जीने की का मजा ही अलग आएगा आपको। और मैं पहलवान हूँ, खिलाड़ी हूँ, तो बोलने का काम मेरा ज्यादा नहीं रहता है, मगर संगीता मैम ने जब मुझे कहा और नेहरा साहब ने मेरे को कहा कि नहीं, आपको थोड़ा सा बोलना है, तो मैम संगीता मैम को से कहा कि हाँ, मैं जितना भी बोल पाऊंगा मैम मैं बोलूंगा, और अपना जो थोड़ा सा अनुभव मेरा वेजिटेरियन का है और जो मैं ध्यान लगाता हूँ उसका है, तो वो मैं जरूर लोगों के सामने शेयर करूंगा और लोगों को भी बताऊंगा कि इससे क्या क्या फायदे हैं। तो बहुत फायदे मेडिटेशन की और वेजिटेरियन रहकर आप कर सकते हैं। और मैं धन्यवाद देना चाहूंगा संगीता मैम का, आप सर का देना चाहूंगा कि मुझे भी आप लोगों का आशीर्वाद सब लोगों का मिल रहा है कि एक ब्रॉन्ज मेडल मेरा हो गया है, सिल्वर हो गया है, तो एक मेडल बचा हुआ है, तो उसके लिए मुझे आप सबका भी आशीर्वाद चाहिए कि मैं इसी रास्ते पे चलता हुआ और देश की सेवा करता रहूं कुश्ती के माध्यम से। और धन्यवाद देना चाहूंगा आप सबका। नमस्ते। थैंक यू सुशील जी, वंडरफुल। यू एक्सप्लेन योर डाइट एंड योर रिस्पेक्ट टुवर्ड्स योर गुरु, टुवर्ड्स योर फादर, एंड यू एक्सप्लेन्ड अबाउट द डाइट। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल आई वांट दैट यू टॉक विद माय स्पिरिचुअल गुरु पथरी जी। पथरी सर, प्लीज आप सुशील जी से बात करिए। स्वामी जी, हम सब चरण स्पर्श। स्वामी जी हम सब तो बस ऐसे ढंग आश्चर्यचकित हो गए आपको देखकर, ऐसे पहलवान हमारे सामने। मुझे आशीर्वाद मिल गया आप लोगों का, और ऊर्जा, जब अच्छे आदमियों का आशीर्वाद मिलता है और अच्छे आदमियों का सानिध्य मिलता है, तो मेरे गुरुजी कहते हैं कि आपका जो है ना एक और बल मिलता है, तो मुझे भी आज वो बल महसूस हो रहा है आप लोगों का आशीर्वाद में। सुशील जी, मैंने जो मेडिटेशन सीखा है वो पत्री सर से सीखा है, जो वेजिटेरियनिज्म की जो खूबियां सीखी है और जो लाइफ में कॉमन सेंस सीखा है ना, कि कॉमन सेंस है कि एनिमल्स को नहीं मारना चाहिए, वी डू नॉट किल एनिमल्स, वी हैव द कंपैशनेट हार्ट टुवर्ड्स द एनिमल बीइंग्स, टुवर्ड्स द एनिमल किंगडम। ये जितनी भी बातें मैंने सीखी हैं सब पत्री सर से सीखी, और पत्री सर मेरे स्पिरिचुअल लेजेंड हैं, मेरी एक पावर है पत्री सर। मतलब 24 आवर्स मेरे खून में पत्री सर का बातें रहती हैं, इतना इम्पोर्टेंट है। मैं इसीलिए मेरे आपके विचार भी मिलते हैं कि आप भी गुरु के प्रति इतनी श्रद्धा रखते हो, और मैं ये मानता हूँ जो गुरु के प्रति श्रद्धा रखता है ना, वो पक्का जो उसका टारगेट है, जो आप उसका लक्ष्य है, उसको पक्का, थोड़ा सा लेट हो सकते हैं, हर चीज में थोड़ा सा लेट हो सकते हैं, मगर उसको उसका लक्ष्य जरूर मिलेगा, ये मेरा भी अनुभव है। तो आप भी बड़े भाग्यशाली हैं कि आपको भी अच्छे गुरु मिले हैं, और मैं बड़ा भाग्यशाली हूँ कि मुझे अच्छे माता पिता मिले हैं, अच्छे गुरु मेरे को मिले हैं कि मुझे इस लायक बनाया कि मैं देश की सेवा कर सकूं। पत्री सर, आपको बार बार हमारे पास आना है बाबा स्वामी जी। जी जी सर, अब हमारे एनुअल फंक्शन में आना है दिसंबर में। पक्का सर, बड़ों का जो आदेश होगा वो हमेशा मैं मानता हूँ। आप नहीं आएंगे तो हम गुस्सा करेंगे आपके ऊपर। नहीं, मैं गुस्से का मौका दूंगा नहीं, देता नहीं गुस्से का मौका, मेरे बड़े मेरे को बहुत प्यार करते हैं। अब दिसंबर में हैदराबाद को आना है स्वामी जी। पक्का सर, जो वादा किया सो निभाना पड़ेगा। जी सर। मैं पत्री सर एक बात कहना चाह रही थी सुशील जी से, क्योंकि जैसे ये मैसेज देते हैं एज ए एम्बेसडर मैसेज देते हैं, तो अंदर से एक बात आ रही है कि आप भी एक वेजिटेरियनिज्म के लिए एक संदेश दीजिए, एक लिखकर हम संदेश उसको पब्लिश करेंगे कि एक एथलीट के लिए, एक ह्यूमन बीइंग के लिए वेजिटेरियनिज्म कितना इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि आपके जीवन में वेजिटेरियनिज्म बहुत महत्व रखता है, और ये महत्व सबको पता लगना चाहिए कि
एक स्पोर्ट्स पर्सन हो या एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग हो, उसको एनिमल की डाइट की कोई जरूरत नहीं होती, और वो वेजिटेरियन में जैसे आप डाइट प्लान बता रहे थे कि बादाम है, बादाम शेक है, मिल्क है, दालें हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स, कितनी सारी चीजें हैं जिनको खाकर हम अपनी रेसलिंग में जा सकते हैं, स्पोर्ट्स में जा सकते हैं, एथलीट बन सकते हैं, आप ताकतवर बन सकते हो मैम। इतनी चीजें हैं वेजिटेरियन में, आपको जरूरत ही नहीं है, आपको नॉन वेज खाने की जरूरत ही नहीं है। मुझे नहीं पता लोगों को क्या वहम है इस चीज का, मगर मैं उनसे सबसे कहना चाहता हूँ कि आप वेजिटेरियन में बहुत चीजें हैं ऐसी। आप हमारे पीए सिस्टम के एम्बेसडर बनिए बाबा, ब्रांड एम्बेसडर प्लीज। आशीर्वाद सर आपका, मैडम का जो आपने आदेश कर दिया वो फाइनल है, बस बोल दिया मैंने, मुझे बड़ा अच्छा लगता है सर। मैं ना मैं जो इस तरीके के सामाजिक चीजें होती है ना सर, मैं उसमें जो मेरे गुरुजी खुद मेरे को भेजते हैं कि जा वहां पे जाओ और मैसेज दो, और आपको एक मालिक ने मौका दिया है तो आपको हर जगह पहुंचना चाहिए। तो आप लोगों का आशीर्वाद है, तो मैं आप उस चीज को छोड़ दो जो आपने बोल दिया वो फाइनल है। हम पूरा भारत देश में हम विस्तार रूप से हम काम कर रहे हैं कार्य अलग हैं स्वामी जी। आपको बार बार हमारे बड़े बड़े मीटिंग्स होते रहते हैं, आपको आना ही है पक्का पक्का सर, हमारे एम्बेसडर बनकर। पक्का पक्का सर, पक्का सर, आशीर्वाद चाहिए आपको, आप लोगों का आशीर्वाद चाहिए बड़ों। आशीर्वाद है स्वामी जी, आप हमारी हमारी रिक्वेस्ट है हमारे। नहीं आप आदेश करो, रिक्वेस्ट नहीं, आप बड़े हो, गुरु हो, तो आप आदेश करोगे, आपको बस रिक्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। एब्सोल्युटली वंडरफुल, थैंक यू सुशील जी। और पत्री सर, हम जैसे कि पत्री सर से मैंने एक बात और भी सीखी है कि जैसे भगवान को याद करते हैं, समटाइम्स वी रिमेम्बर गॉड, ओके, वी रिमेम्बर जीसस क्राइस्ट, वी रिमेम्बर बुद्धा, एंड वी रिमेम्बर नानक, एंड वी रिमेम्बर मोहम्मद, मेनी गॉड्स वी वॉन्ट, सेम विद द एनिमल्स ऑल्सो, क्योंकि जो एनिमल्स हैं उनके लिए हम वी आर द गॉड्स ह्यूमन, और वो भी हमारे लिए वेट करते हैं कि वो हमें प्रोटेक्ट करेंगे। एनिमल्स की प्रोटेक्शन हमारे लिए हमारे हमारे हम मतलब हमारा जिम्मेवारी बनता है। वी आर रिस्पॉन्सिबल ह्यूमन बींग्स एज गॉड्स फॉर एनिमल्स फॉर बर्ड्स। सो बिकॉज वाई, बिकॉज वी हैव द इमोशंस, वी हैव द फीलिंग्स, वी हैव द थिंकिंग ब्रेन, वी हैव द मीनिंग्स ऑफ लाइफ। सो दैट्स वाई इट इज इम्पॉर्टेंट टू प्रोटेक्ट एनिमल्स। सो that's why vegetarianism, the plant-based diet, is very very important for us, because if we see the hierarchy, like the mineral kingdom to the plant kingdom to the animal kingdom and to the human kingdom, we have the four kingdoms. So if we see the hierarchy, then we just know that after the animals we jump up in the human kingdom, from the group souls to the individual soul. So it is our moral duty, it is our must duty, we can say this, that we have to protect the animals, we have to protect the whole bird kingdom, the whole animal kingdom. It is our duty, because the animal beings are our family members. They are our family members. If I am having the domestic cow, so it is my responsibility not to take only the milk and the the curd and all these things. It is important that I treat them as my family members. So same with the plants also, because the whole Mother Earth is connected with the nature. Nature is connected with each other. That is called the oneness. The oneness, because when we are sitting on the chair is something about that is the tree. That the chair is made up of the wood, and the wood is come from the forest, from the tree. So we have to respect that plants and animals also. So nature is about the elementary kingdom, mineral kingdom, because we are seeing surrounding in the concrete,
We are seeing the bricks and the roof and the floors, tiles and everything, because it is everything is made up of with the mineral kingdom. And we don't respect, we forget these all these things. We have to respect Mother Earth. So it is important to save our animals, birds, and to stop eating non-veg and to start eating the plant-based diet. So it is important for all of us to respect the all kingdoms, not only the human, not only, okay, we have the family, okay, one boy and one girl, and we are two only, and two and two, the four. So this is not the criteria to finalize, to limit ourselves. This is the limitations. But we are the human beings. We are the cosmic beings connected with the all nature. So it is important to respect all kingdoms. And mujhe kisne sikhaya? Mujhe Patri sir ne sikhaya. Patri sir, अभी हमने एक पत्री सर हमने एक सॉन्ग बनाया वी आर नॉट सिंथेटिक बीइंग्स और वो सॉन्ग सर बनाकर और हमने उसको कल लॉन्च किया परिणीता मैम के साथ एंड इट इज अ वेरी वंडरफुल सॉन्ग वी आर नॉट सिंथेटिक बीइंग्स सो उसमें वी शोड दैट द मदर अर्थ मदर नेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट because the people now they are not concerned about they are cutting the plants they are not treating in a good way they are not treating the animals even in the domestic animals they are giving the non veg to the domestic animals like the dogs and the cats so that is wrong because we should give the vegetarian food the plant based food because after the group souls after the animal kingdom they directly jump to the human kingdom so if the master is not good if the family members are not good masters are not good at the home so the domestic animals the same they are taking all the vibes from the masters so master should be good because at domestic animals if we are treating just like okay because the domestic animals that is our hobby so this is not the hobby they are our family members so the master as the family member it should be good so thank you so much because I was writing some lines that because the as the human and the as the god we have the feeling and emotion and the thinking brain so if you are an intellectual so I was writing these lines so you feel energy on the top of your head and you are stuck up in the protein and carbohydrate vitamins and minerals and so on so and if you have a good heart so you have you must respect animals you must respect birds so it is important not to be important to become an intellectual it is important to become the compassionate human being it is more important so thank you so much thank you all masters thank you patri sir thank you shishir ji namaste namaste